स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल भाग सिंह एजुकेशन में। इग्नू इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी में जो जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के एग्ज़ाम का जो रिज़ल्ट आया था और उसमें जो कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट के लिए शॉर्ट लिस्टेड हुए थे उनके एडमिट कार्ड, टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड आउट हो चुके हैं। जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो 18 और 19 सितंबर को होगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाकर आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।